ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਜੀ ਸਾਰੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀਆਂ ਦਾ ਇੱਕ ਵਾਰੀ ਫਿਰ ਹਾਜ਼ਰਾਂ ਔਰ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਨੇ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕਮਰ ਬ੍ਰਾਡਵੇ ਇਮੀਗ੍ਰੇਸ਼ਨ ਦੇ ਚੀਫ ਨੇ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਅਪਡੇਟ ਆਈਆਰਸੀਸੀ ਕੈਨੇਡਾ ਤੋਂ ਸਾਲ 25 ਦੇ ਲਈ ਕਿੰਨੇ ਵੀਜ਼ੇ ਦਿੱਤੇ ਜਾਣਗੇ ਅੰਕੜਾ ਜਾਰੀ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਔਰ ਇਹਦੇ ਉੱਪਰ ਹੀ ਪੂਰੀ ਕਲੈਰਿਟੀ ਸਾਨੂੰ ਦੇਣਗੇ ਅਮਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਕਮਰ ਕਮਰ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਮੈਂ ਚਾਹੂੰਗਾ ਕਿ ਪੂਰਾ ਅਪਡੇਟ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਸਾਂਝਾ ਕਰੋ सो so, आज जो हम बातचीत करेंगे वो करेंगे आईआरसीसी की तरफ से आए एक नए अपडेट के लिए जी हाँ आईआरसीसी ने अपनी फिगर्स स्टूडेंट वीजा को लेके स्टडी परमिट को लेके डिस्क्लोज कर दी हैं 2025 के लिए और ये फिगर जो इन्होंने डिस्क्लोज की है ये है पांच लाख पांच हजार एक सौ बासठ एप्लीकेशन फाइव लैख फाइव थाउजेंड हंड्रेड एंड सिक्सटी टू एप्लीकेशंस जी हाँ मैं बात कर रहा हूं एप्लीकेशंस की मैं ये बात नहीं कर रहा वीजा अप्रूवल्स की तो मतलब ये कि आईआरसीसी ने बहुत क्लियर कर दिया कि 2025 के अंदर हम ये पांच लाख पांच हजार एक सौ बासठ एप्लीकेशन स्टडी परमिट की एक्सेप्ट करेंगे टोटल इसमें से अब जितने भी वीजा इशू होंगे या रिजेक्ट होंगे वो अलग बात है बट जो टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेशन एक्सेप्ट होंगी इनकी तरफ से वो सिर्फ पांच लाख पांच हजार एक सौ बासठ ही रहेंगी इससे ज़्यादा एप्लीकेशंस वो इस साल के लिए एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो यहाँ पर स्टूडेंट्स के लिए इंपॉर्टेंट है भाई जिन्होंने जाना है दे शुड पुट देयर एप्लीकेशन टाइमली क्योंकि अगर आप टाइमली नहीं लगाओगे तो जो एप्लीकेशन इतने नंबर ऑफ एप्लीकेशन के बाद आएंगी वो एप्लीकेशंस वापस कर दी जाएंगी उनकी एम्बेसी फी भी वापस कर दी जाएगी तो ये टोटल नंबर ऑफ एप्लीकेशंस हैं, इंक्लूडिंग द लोकल जो एक्सटेंशन के लिए अप्लाई करेंगे और इंक्लूडिंग जो इंटरनेशनल स्टूडेंट अप्लाई करेंगे अराउंड द वर्ल्ड से सारी दुनिया से ये सिर्फ मैं इंडिया या पंजाब की नहीं बता रहा ये मैं पूरे वर्ल्ड की बता रहा हूँ कि टोटल पांच लाख पाँच एप्लीकेशन ही आईआरसीसी लेगा उससे बाद आने वाली एप्लीकेशन वापस कर दी जाएंगी और इतनी ही एप्लीकेशन को 2025 के अंदर फिर प्रोसेस किया जाएगा और जो इससे ज्यादा एप्लीकेशन अगर आती हैं उनके पास तो उन एप्लीकेशन्स को वापस किया जाएगा उनको प्रोसेस में नहीं डाला जाएगा तो स्टूडेंट के लिए अपनी इम्पॉर्टेंट है कि अपनी एप्लीकेशंस जिन्होंने लगानी है भाई वो टाइमली जरूर प्रोसीड कर लें नंबर्स हैं काफी सितंबर के लिए अंदर ये बहुत तेजी से भरेंगे क्योंकि अब कनाडा में लोग दोबारा से पॉजिटिव होते जा रहे हैं दोबारा से वहां पर जब रेंट बड़े थे अकोमोडेशन महंगी हो गई थी अब वो सारा कुछ दोबारा सस्ता हो चुका है जॉब अवेलेबिलिटी की भी सिचुएशन पहले से बेहतर हो रही है तो so, चीजें सुधार की तरफ है तो स्टूडेंट भी अब दोबारा से इंटरेस्टेड हो रहा है जो यहाँ लोकल कॉलेज में चला गया था कहीं ना कहीं अब वो वापस पलट रहा है तो बेटर है आप अपनी को

ਤੁਸੀਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਨੇੜੇ ਦੇ ਦਫ਼ਤਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵਿਜ਼ਿਟ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਆਨਲਾਈਨ ਵੀ ਆਪਣੀ ਫਾਈਲ ਮਈ ਅਤੇ ਸਤੰਬਰ ਇਨਟੇਕ ਦੇ ਲਈ ਅਪਲਾਈ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕੋਈ ਵੀ ਕਨਫਿਊਜ਼ਨ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਦੂਰ ਕਰੋ ਟੈਲੀਫੋਨ ਕਰੋ ਫਿਰ ਆਪਣੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇ ਫੈਸਲੇ ਕਰੋ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ